बीच जालोर से बड़ी खबर मिल रही है, जहां पर सायला थाना इलाके में भीषण सड़क हादसा हुआ है। डंपर और मोटरसाइकिल आपस में भिड़ गए। एक ही परिवार के 4 लोगों की दर्दनाक मौत हुई है। बजरी से यह डंपर भरा हुआ था। पुलिस ने शव को मोर्चे में रखवाया। पुलिस हादसे की जांच कर रही है, लेकिन जिस तरीके से अवैध डंपर दौड़ रहे हैं वो हादसों को निमंत्रण दे रहे हैं। और ऐसा ही एक हादसा हुआ है जालोर के सायला इलाके में, जहां पर इस भीषण सड़क हादसे में 4 लोगों की जान गई है। एक ही परिवार के ये 4 लोग बताए जा रहे हैं जिनकी जान गई है। और मौके पर पुलिस जाब्ता पहुंचा है। पुलिस ने जांच शुरू की है। बहरहाल बड़ी खबर है, सायला थाना इलाके में यह हादसा हुआ, जहां डंपर और मोटरसाइकिल की जोरदार भिड़ंत हुई है। एक ही परिवार के 4 लोगों की मौके पर ही मौत हुई। पुलिस ने शवों को मोर्चरी में रखवाया। पुलिस हादसे की जांच कर रही है।